क्या आपको पता है बाइक पर कभी टोल टैक्स नहीं लगता? और ऐसा क्यों? क्या आपको पता है इसके पीछे कारण क्या है? मैं बताता हूँ। तो देखो, टोल टैक्स का कलेक्शन सड़क के कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस का चार्ज कवर करने के मकसद से की जाती है। अब इसमें टोल टैक्स भी उसी हिसाब से वसूला जाता है। सड़क पर गाड़ी का वजन जितना ज़्यादा होगा, सड़क पर वेयर एंड टियर भी ज़्यादा होगा। बाइक काफ़ी कम वेयर एंड टियर वाली व्हीकल है और बाइक रोड पे ज़्यादा वजन भी नहीं लेती, इसलिए हमारे देश में बाइक पर कोई भी टोल टैक्स नहीं लगाया जाता।